हेलो, नमस्कार। मैं हसीना आपको अपने यूट्यूब चैनल हसीना टिप्स पे स्वागत करती हूँ। और फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो? हम तो अच्छे हैं, आपके सामने बैठे हैं, आपको अच्छी अच्छी वीडियो बता रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर बच्चे या बड़ों के छाती में कफ कफ जम जाए या खांसी चढ़ने लग जाए तो वो रुकती नहीं है कफ की वजह से। तो आज मैं आपको इसके बारे में आपको बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो फ्रेंड्स, मैं सबसे पहले आपको बताऊंगी कि जो छोटे बच्चे होते हैं या बड़े भी होते हैं तो उनको खांसी चलती है या उनको खांसते समय छाती में कफ जम जाते हैं तो सोते समय खर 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 की आवाज़ भी आती है, उनके मुंह से आती है और छाती में से भी आती रहती है। बच्चे के भी आते हैं, बड़े के भी आते हैं। तो मैं आज आपको एक ऐसी रेमेडी बताऊंगी जो कि आप 100% उस कफ को और छाती की खराटे को रोक देगी और खांसी में भी एक खुराक से ही फर्क पड़ जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप मेरी वीडियो लगातार देखते रहिए और आपको कोई तकलीफ हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, तो हम उनका आपको जवाब देंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि बड़ों के और बच्चों के छाती के अंदर जो खर्राटे आते हैं और खांसी चलती है तो वो रुकती नहीं है, तो उसके बारे में मैं बताऊंगी आपको कि रात को सोते समय सबसे पहले चूल्हे पे या सिगड़ी के ऊपर, और सिगड़ी भी नहीं हो, चूल्हा भी नहीं हो, क्योंकि शहरों के अंदर कम लोग ही जलाते हैं, तो आप गैस के ऊपर ही एक सूती कपड़ा लेंगे, इतना बड़ा सूती कपड़ा लेके उसको चार ते इसको ऐसे लपेट लेंगे और उसको गैस पे हल्की आंच पे बिल्कुल लो फ्लेम पे ऐसे रख के और उसको पहले खुद के छाती पे ऐसे सिकाव करेंगे। बच्चे हो बड़े, आपको पहले सबसे पहले ये काम करना है। उससे क्या, छाती गर्म हो जाती है और कफ में फर्क पड़ जाता है। सबसे पहले ये बात करते हैं। उसके बाद में हम बात करते हैं कि जो बड़े होते हैं उनको शहद और अदरक का पेस्ट बनाना है। तो अदरक का पेस्ट कैसे बनाते हैं कि किसी के मिक्सर हो या मामदस्ता हो, उसको कूट लेंगे। इतनी से अदरक लेके एक टुकड़ा लेके और उसको कूट के और उसका चलनी के अंदर उसका जो जूस रहता है उसको निकाल लेंगे। एक चम्मच जूस रहना चाहिए और 2 चम्मच शहद। तो आप उसको दोनों को मिक्स करके और सुबह सुबह भूखे पेट लेवें और रात को सोते समय कि अब हमको कुछ भी नहीं खाना है ना पीना है, अब हम सो रहे हैं, उस टाइम 1 चम्मच लेके और सो जाइए। 100% के साथ मैं कह सकती हूँ कि ये मेरा आजमाया हुआ नुस्खा है और आपकी जो खर खर आवाज़ करती है छाती में से उसको भी वो ठीक कर देगी और खांसी तो बिल्कुल रात को बिल्कुल भी नहीं चलेगी। ये मेरा आजमाया हुआ नुस्खा है। तो आप इसको वीडियो को ज़रूर आजमाइए, इसको देख के, और जो मैं आपको बता रही हूँ नुस्खा, इसको देख के आप ज़रूर करिए, आपको बहुत 100% फ़ायदा मिलेगा। और अब बात करती हूँ कि जो शुगर का पेशेंट है उसको प्लीज़ शहद नहीं ले। तो उसके साथ में क्या लेना है, अदरक के साथ में, वो भी मैं बता रही हूँ। जो शुगर के पेशेंट है तो उनको अदरक का पेस्ट तो निकालना ही है। फिर उनके साथ में हल्का सा सेंधा नमक, 1 चुटकी सेंधा नमक मिक्स करके और उसको रात को सोते समय 1 चम्मच उसको पी ले या चाट ले, कुछ भी कर ले, और उसको लेना है। आपको 100% आपके छाती के कफ को भी फाड़ देगी और जो खांसी चलती है और खर खर की आवाज़ चलती है उसको भी एकदम सही कर देगी। ये मेरा अजमाया नुस्खा है। और एक रेमेडी मैं आज को आपको और बता रही हूँ। जो पान के पत्ते होते हैं वो मंगा ले, 2-4 पत्ते, और उसको रात को गर्म पानी के अंदर गर्म कर ले, उसको वापस ठंडा करके रात को सोते समय उसको भी लिया करें। कम से कम 2 चम्मच रात को सोते समय, 2 चम्मच सुबह ले लें। ये बच्चों को भी दे सकते हैं, बच्चे को नुकसान नहीं करता है। इससे क्या, रात जो कितनी भी भयंकर खांसी चलती है वो खांसी ठीक हो जाएगी इससे। और जो ये इसकी तासीर गर्म होती है, इसमें एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं, इसलिए इससे खांसी में फ़र्क पड़ जाएगा। और जो छाती में कफ जमा हुआ है, बलगम जमी हुई है, वो भी एकदम सही हो जाएगी और खर खर के आवाज़ भी आना बंद हो जाएगी और एकदम सही हो जाएगी। तो आप
तो आप फ्रेंड्स, आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और धन्यवाद।